हेलो फ्रेंड, आज हमारे पास सैमसंग का एक न्यू मॉडल आया है बनने के लिए, जिसका मॉडल है Samsung A16 5G। और इसमें दिक्कत है दोस्तों, डिस्प्ले में कुछ नहीं आ रहा, जबकि डिस्प्ले कहीं से टूटा हुआ नहीं है। तो इसमें हम सबसे पहले डिस्प्ले लगा के देखें, क्योंकि एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले है तो ये नीचे साइड प्रेशर से दबने से ख़राब होता है। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, जिस चीज़ से हम ये बैक पैनल को निकाल रहे हैं, ये एक वेस्ट मटेरियल है, लेकिन ये एक टूल से भी बढ़िया वर्क करता है और इससे डिस्प्ले भी निकालने में आसानी होती है और डिस्प्ले सुरक्षित निकलता है। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें, इससे हम डिस्प्ले भी खोल के दिखाएंगे। और अगर किन्हीं को पता है कि ये वेस्ट मटेरियल कहाँ से निकलता है तो कमेंट ज़रूर करें। धन्यवाद।